उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज आप लोगों के लिए छींके आने के मसले को सॉल्व करने के लिए एक ज़बरदस्त टिप लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि मेरी बाकी रेमेडीज़ और टिप्स की तरह मेरी आज की ये रेमेडी भी आप लोगों को पसंद आएगी। चलिए देखते हैं कि आज की ये आसान सी टिप है क्या। आज की टिप के लिए आपको करना कुछ यूँ है कि अगर आपको बार-बार छींकें आ रही हैं और आप चाहते हैं कि इससे निजात पाएँ, तो आपने अगर आपके पास हरा धनिया मौजूद है, तो आपने हरा धनिया लेना है और उसको सूंघना है। सिर्फ़ सूंघने से ही आपकी छींके आने का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की ये टिप्स आप लोगों को पसंद आई होंगी। मेरी इसी तरह की आसान-आसान सी टिप्स और रेमेडीज़ को हासिल करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोज़ को लाइक और शेयर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।